नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोग यह वीडियो शर्मा भाई जी यूट्यूब चैनल की तरफ से देख रहे हैं। आप लोगों को इस वीडियो में हम जो बताएंगे बहुत सरल और बहुत कम पैसा खर्चा करने वाला एक नुस्खा बताऊंगा। जिन लोगों का आए दिन गला खराब रहता है या जो लोग सर्दी गर्मी के वजह से गला बैठ जाता है, स्वरभंग हो जाता है, जिनकी हर वक्त खराश बनी रहती है या जिनको आए दिन बलगम बना करता है, या जो गायक लोग हैं, कथा भागवत करते हैं, नाच गाना करते हैं, उनका गला बैठ जाता है, आवाज़ नहीं निकलती है, जिसके वजह से वो बहुत परेशानी में फंस जाते हैं। अगर किसी को काली खांसी आती है या गीली खांसी आती है, उसके लिए भी यह नुस्खा बहुत अच्छा काम करेगा। अगर नज़ला है, पुराना जुखाम है, नज़ला बिगड़ जाने की वजह से अगर स्वरभंग हो गया है या गले में दर्द बना रहता है या हर वक्त खराश बनी रहती है, उसमें भी बहुत अच्छा यह नुस्खा काम करता है। इस नुस्खे में जो हम आप लोगों को बताऊंगा वो नुस्खा इतना अच्छा काम करेगा कि आप हज़ारों रुपया अगर बर्बाद किए हैं फिर भी नहीं फ़ायदा होता है, वहाँ पर भी यह नुस्खा बहुत ही गजब का फ़ायदा करता है। लेकिन जब तक इस दवा का प्रयोग करें तब तक ज़्यादा ठंडा पानी ना पिएं और नींबू, खट्टे पदार्थ बिल्कुल ना खाएं। एल्कोहल, पुड़िया, पान मसाला अगर हो सके ना खाएं तो बहुत ही अच्छी बात है। खट्टी चीज़ें आपको मना कर दिया है, ताज़ा पानी नहीं खाना है, ताज़ा पानी सॉरी नहीं पीना है। परहेज करेंगे बहुत जल्दी आपको फ़ायदा होगा और कुछ ज़्यादा पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। इस नुस्खे से जो है आपका पेट भी सही रहेगा। अगर बुखार बना रहता है, कफ ज्वर रहता है, वो भी सही हो जाएगा। अगर आपके हाथ पैरों में दर्द रहता है, ऐंठन रहती है, हर वक्त आप मायूसी छाई रहती है, क्योंकि जिनको जुखाम होता है अगर जुखाम बिगड़ जाता है तो धीरे धीरे अस्थमा रोग का शिकार हो जाता है आदमी। जुखाम के बिगड़ने से अस्थमा यानी सांस रोग की दिक्कत हो जाती है, टीबी, धीरे धीरे टीबी बनने लगती है। इन सब बीमारियों से अगर आप बचना चाहते हैं, चाहे कुकर खांसी हो या काली खांसी हो या तर खांसी, गीली खांसी हो या गले में साए साए की, फेफड़ों में घड़ की आवाज़ आती है, ये सारी दिक्कतें सही हो जाएंगी। अगर आपके सीने में, पांजर में दर्द होता है वो भी सही हो जाएगा। अगर आपके फेफड़ों में बलगम जमा हुआ है वो बलगम धीरे धीरे गल करके लैट्रिन के रास्ते से निकल जाएगा। जब जुखाम बना रहता है या गले में दिक्कत रहती है तो बुखार आए दिन रहने लगता है। आप बहुत सा ब्लड जांच करवाते हैं, एक्सरे करवाते हैं, फिर भी फ़ायदा नहीं होता है। एक्सरे में ब्रोंकाइटिस आता है, पुराना ब्रोंकाइटिस आती, फेफड़े सांस नली में सूजन आ जाती है, यानी पुराना बलगम आपके फेफड़ों में रुक जाता है, तभी ब्रोंकाइटिस रोग हो जाता है। इन सब बीमारियों को ठीक करने के लिए जो हम नुस्खा बताने जा रहा हूँ, इसमें आपको देसी घी 1 चम्मच लेना है। देसी घी 1 चम्मच लेना है। अगर देसी घी गाय का मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर गाय का देसी घी नहीं मिलता है तो आप भैंस का ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मिश्री 1 चम्मच कालपी वाली यानी धागे वाली मिश्री आपको लेना है। जो ऐसे लोकल मिश्री आती है चीनी वाली, वो नहीं लेना है, क्योंकि वो मिश्री आपको फ़ायदा के बजाय नुकसान करेगी।
वो मिश्री काम नहीं करती है। तीसरी चीज आपको काली मिर्च, बैक पेपर, काली मिर्च यानी गोल काली मिर्च लेनी है। उसको आप ले लीजिए 15 दाने। उम्र के हिसाब से अगर 12 साल के नीचे की बच्चा अगर है तो 6 से 7 काली मिर्च लेना है। अगर 12 साल के ऊपर का आदमी है तो उसको 14 से 15 दाने गोल काली मिर्च लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इन सब चीज़ों को एकत्र करके उसके बाद मिश्री काली मिर्च को पीस करके एकदम पाउडर बना लेना है। जब पाउडर बन जाए फिर 1 चम्मच देसी घी में मिला लेना है। फिर समझ लो दवा बन करके तैयार हो गई है। उसके बाद चाहे तो एक कटोरी में रख लीजिए या तो आप किसी बर्तन में डिब्बे में रख लीजिए। बड़े ढक्कन वाला बर्तन होना चाहिए ताकि आपको दवा को निकालने में कोई परेशानी ना हो। अब दवा बन करके आपकी तैयार हो गई है। सुबह आपको खाली पेट 1 चम्मच लेना है और फिर इसी दवा को इसी प्रकार बना लीजिए। चाहे तो आप ज़्यादा दवा बना करके रख लीजिए। फिर जब आपको खाना हो निकाल करके खा लिया। सुबह आपको 1 चम्मच लेना है, उसके बाद शाम को खाना खाने के बाद लेना है। जब इस दवा का प्रयोग करें कम से कम 30 मिनट तक आप जो है तो पानी ना पिएं। गुनगुना करके देसी घी गुनगुना कर लीजिए, उसके बाद ये पाउडर डालिए। चाहे तो आप एक साथ बना करके रख लीजिए, जब खाएं तो गुनगुना कर लीजिए। बहुत ही अच्छा काम करेगी। जो गायक है उनकी आवाज़ तुरंत खुल जाएगी और गले की खराश ख़त्म हो जाएगी। कफ ज्वर अगर है, पुराना जुकाम बना रहता है, वो भी सही हो जाएगा। अगर नया जुकाम है वो भी सही हो जाएगा। धीरे धीरे आपका पेट भी सही हो जाएगा, पुराना जुकाम सही हो जाएगा, पुराना बुखार भी सही हो जाएगा। आपके हाथ पैरों में मांसपेशियों में अगर दर्द रहता है वो भी एकदम सही हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखें, जब तक दवा का प्रयोग करें अल्कोहल बिल्कुल ना लिए और ताज़ा पानी यानी ठंडा पानी ना लीजिए। पुड़िया पान मसाला अल्कोहल नहीं लेना है, दही नहीं लेना है, फ्रिज में रखा हुआ कोई भी चीज़ आपको नहीं खाना है। चावल आप बिल्कुल ना खाएं, जब ठीक हो जाए तब खाएं। ज़्यादा दिन आपको इस दवा का प्रयोग नहीं करना है, बहुत है 4 से 5 दिन तक इस दवा का प्रयोग करना है। आप एकदम सही हो जाएंगे। जो भाई पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं उन लोगों से हमारा हाथ जोड़ करके विनम्र निवेदन है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, यहीं पे हम अपनी वाणी को विराम देता हूं। अगले वीडियो में फिर मिलूँगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।